देखिए जी, ये GL है, इसको साउंड प्रॉब्लम है और ये मिसिंग प्रॉब्लम है। ये एक्सीलेटर नहीं लेती, मिसिंग कर रही है गाड़ी। तो इसका साउंड पे हम काम करेंगे, आप हमारे साथ साथ रहिएगा। ये देखिए अभी इसके साउंड पे हम काम करेंगे। ये गाड़ी को खोलने लगे हैं, इसके टैपट बनाएंगे तो इसके जो मसले हैं इंशाल्लाह वो ख़त्म हो जाएंगे। तो आप हमारे साथ साथ रहिएगा, आपको दिखाएंगे जी इस गाड़ी के साथ हम क्या करते हैं। बड़ा उस्ताद भी आ गया उस्ताद जी। ये देखें इंशाल्लाह आप हमारे साथ साथ रहिएगा, आपको दिखाएंगे इस गाड़ी का साउंड। फिर अभी इसका साउंड बहुत ख़राब है, अभी हमने ठंडी की हुई थी, खड़ी की हुई थी, ये ठंडी हो गई है गाड़ी। तो आप हमारे साथ साथ रहिएगा। ये देखें अभी खोलना शुरू हो गया। बैटरी लेके नहीं पाते सर्दी आगे चल गया ये पता की होना है, इधर लवी खोलो जी, पेन नहीं होना। चलो इथों काम शुरू करो, छो पहले। ये देखें जी, अभी गाड़ी बनाते बनाते हमें जो एक फॉल्ट ये मिल गया कि इसका टैमर भी होगा। अभी इसके टैमर पे लगे हैं, टैमर चेक करने के बाद जो है फिर देखते हैं। नीचे वाली पुली खोल के पता चल जाएगा कि टाइमिंग वो पेंशन है कि अगर पेन है तो फिर तो टाइमर आउट नहीं होना चाहिए। चलती गाड़ी का टाइमर आउट नहीं होता, चलती गाड़ी का टाइमर तो नहीं आउट होता, और पुली से पेन नहीं होना। ये देखें अभी टाइमिंग का मसला हमें मिला है, अभी वो देखने लगे हैं। तो ये गाड़ी को मसला है, इसकी पावर नहीं है, जान नहीं है, ताकत नहीं है, आवाज़ इसकी गड़गड़ गड़गड़ करती थी। तो अभी आवाज़ के लिए हम खोलने लगे थे तो ये इसके टाइमिंग पे मसला आ गया। अभी टाइमिंग चेक करने लगे हैं तो उसके बाद जो है ये पता चलेगा ये क्या करती है। बहुत इदां ही सादा है जो एडिट कर करके पाते हैं। हम थोड़े दिन लगेंगे सीखा, थोड़ा सीख जाएगी ना। हाँ? मैं तो नौतन क्या था अपनी जगह पे छुट्टी है ना पेन मैं दिखाओ फ्री तो नहीं भेज बोले जी फ्री वो कोई मसला नहीं है। बंद पेन ना टुट गई जानवा ना
ਜੇ ਜਾਨਵਾ ਨਾ तो खड़पे चकस के निकल जाएगी। जे कोई तार तू ठोकी है फिर रौला घूमी तो नहीं आगी पुली। निकल आई बस आया चलो इन्हें दिखा जाना वो इतनी घूम रही सीधे मरी नहीं चलो तो नहीं कितने मारेंगे चल ਸਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਮੋਬਾਈਲ ਆਵੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜਿਹਦਾ ਉਹਦੇ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਵਧਾ ਦਿਆ ਕਰੋ ਇਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਮੋਬਾਈਲ ਦੇ ਪਾਸਵਰਡ ਇਹ ਵਾਲਾ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਹੁਣ ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਡਾ ਚੈਨਲ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਫਾਲੋ ਕਰ ਵਧਾ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡੀ ਤਸਵੀਰ ਦਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਮੋਬਾਈਲ ਇਹਦਾ ਬਾਅਦ ਇਹ ਸਾਡੇ ਆਣੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋ बस कर दे तू भी
रोकनी नहीं है ना। रोक नहीं, एक मिनट काबले तो खोलने दे, अब तुझे पता लगे। सर रावल का छोटा भाई आ गया। हाथ पर हमने नहीं। कर ले फुल ले गया वो उठा के। बस और कोई नहीं। चलो इन्हों तो हुआ यार अच्छी तरह से सामान घूमे ना ट्रे लिया और ट्रे चुप अगर आपको जो चल गए ट्रे चले गए बहुत अच्छी तरीके से हवा शवा मारो। पहले हाथ जोड़। फंसा पाई दे बस कर दे हुन। कचरा देखो, कचरा देखो भाईजान कितना कचरा। कचरा में तो डस्ट होती है। डस्ट सही रंग ਇਹ ਵੀਵੀਟੀ ਇੰਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਖੋਲਣ ਲਈ ਟਾਈਮ ਪਲੇਟ ਖੋਲਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਬਾਹਰੋਂ ਖੋਲ ਲੈਂਦੇ। काबले ले आएंगे काबले ले आए थे नाल इस पे ताला बना ना मेरे को देना पड़ जाएगा। हाँ तो होंगे ब्रेक मार रखा। दिखा तेल पा देना।
तेल पा देना। सही नहीं हो गया? सही कौन से? दिखा। क्या ले आए चलो। दोवां दे हत्थ दिखाने दो भाई। चल ਇਹਨੂੰ ਰੇਗ ਮਾਰ ਮਾਰੋ ਵਿੱਚ ਕੱਚੇ ਪਾਸ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਫ਼ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਸਹੀ ਹੈ
ये काबरा चला बाकी ले ठीक है सभी पाला सली हो गई भी ये भी ओके कर लिया उधरों टैपर कर लेने गोलियां हो गई फिर दो कोई तो काम जरूर टाकी दे टाकी टैपट चेक करा हैं टैपट टैपट 25 की गेज जाती 25 की गेज जाती है ਹਾਂਜੀ ਕਰ ਲਾ ਪੱਤਰੀਆਂ ਛਤਰੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਦੇਖ ਲੈ ਪੱਤਰੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਪਹਿਲਾਂ ਲੱਗਾ ਰਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਵਿੱਚ ਵਾਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੱਤਰੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨਾ ਹੋਣ ਲਾਓ ਵੈਲਡਿੰਗ ਸ਼ੈਲਡਿੰਗ ਲਾਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧੋਵੋ ਕੋਲੀਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਟੈਪਟ ਕੀ ਦੇਖ ਅਸੀਂ ਦਿੱਲੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਪਤਾ ਕੀ ਕਰੀ ਦੀ ਆ ਸਾਡਾ ਦਿੱਲੀ ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ ਦੇ ਪਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਦੇ वो भी उठा लो पहले बस कर रहे ना तोड़ दे बस कर दे सारा कुछ बना फुल कर दे चल नहीं जाना सही है
ਦੂਜਾ ਜਿਹੜੀ ਘੱਟ ਲੱਗੇ हाल है बस एक दोनों फालतू लवा लिया करो कोई और चुप के चलो चलो तू ना होने में सारी गोलियां माड़ा माड़ा आगे और रगड़ के बराबर कर ज़्यादा नहीं रगड़ अगर माड़ा माड़ा रगड़ के रोने लगा दिखाना ਇਹ ਵਿੱਚੋਂ ਬਰਾਬਰ ਹੁੰਦਾ ਲੈਵਲ ਜਿਹੜੀ ਨੰਬਰ ਪੰਜ ਦੀ ਚੱਬਾਲਾ ਤੇਰੀ ਅੱਖਾਂ टैट है पत्थर दिल है उनका पत्थर है रोक लेने छः दिन जाने का एक रहा ज़्यादा भी लाओ ਉਹ ਦਿਖਾ ਦੇ ਕਿਹੜਾ ਚੱਲਦਾ
ਉਹਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗਾ ਜਾਂਦੇ ਹੋ 15-20 ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਡ ਨੂੰ ਤੇਲ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤਾਂ ਚੱਲੇ ਹੀ ਨਾ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇਲ ਲਾ ਕੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਹੇ ਘੱਟ ਚਲਾਇਆ ਹਾਂ ਤੇਲ ਲਾ ਕੇ ਆ ਦੇਖिए ले भाई लाओ बैठो सही ला के ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਫੁੱਲ ਟਾਈਮ तो टॉप पे खड़ा ना ਟਾਪ एक मिनट क्या है हाथ पर नहीं ना ओके है जो देखिए सर चलो आराम ना फिर करो ide ay halo cho cái चाबी एक मिनट वो एक पर ट्रे में पड़ी है क्या निकला ये ये निकला है Black. बना करके
मैं कल ही फंसा लेना हूँ मैं हूँ जब जना मेरा ये ठीक कराइए क्या दे दें कहीं बेइज्जती करें यार तो सिद्धि ना हो कितना कुछ मैं वाला दिन नहीं क्या कीते हैं मतलब कितने कराइए कुछ क्या करना पर मैं तो समझे ना रुक छोड़ दे गलत पसंद करने यार गलत ये दुआ मैं तो देखो हाथ रखा मेरा नहीं पता कितना पसंद है काटर दे जो तुम्हारा काटर छोड़ दे लग गया लग गया हैं? लग गया ਗੱਡੀ ਫਿੱਟ ਹੋ ਗਈ ਗੱਡੀ ਫਿੱਟ ਹੋ ਗਈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਗੱਡੀ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਟ ਜਾਓ ਕਰੇ ਹੁਣ ਪੈਟਰੋਲ ਘੱਟ ਲੈ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹਦੀ ਰੀਡਿੰਗ ਸੀਗੀ 29 ਮਾਈਨਸ 29 ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਰੀਡਿੰਗ ਦਾ ਕੋਈ ਰੋਲ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਧੱਕੇਸ਼ਾਹੀ ਨਾ ਕਰਾਏ ਤੱਕ ਜੇ ਬੈਠਿਆ ਨਹੀਂ ਨਾ ਚੱਲ ਮਾਰ ਚਲੋ दोनों जनरेटर भी होगा जनरेटर का दारंगा हाँ तो दीजिए काम नहीं बहुत नहीं यार शायद काम नहीं था बहुत मिला ना शेखा जहर की थोड़ी घाट छोटी अरे नवी गड्डी की थी आज ही ग्राउंड कंपनी में दे हम जल्दी कर रहे हैं यार स्पीड मारो बहुत स्लो कर रहे हो आप लोग काम अच्छा मेरे सारे टाइम में मैं घर भी जाना असर के टाइम जाना था ये टाइम हो गया मैं टाइम ना घर में चलो कोई खादा ठीक है ना यार कुछ सीख भी देना हाँ सीख तो डेली है सीख तो डेली है कौन नहीं सीखता और मैं घर बली मेरे चला वरना मुझे क्या पता क्या सीखेगी ठीक है ना जेड़ा 8 साल में की थी वो स्टार्ट तो करो एक मिनट ऊपर वाले में लगा दो चलो मारो
फ्यूल पंप पे जाओ केड़ा केड़ा कर ठीक पहले ब्लो मार दी थी लिया ला हल्की हल्की है चलो बंद कर बोनट बंद करो चला के ये तो वीडियो चला दे भाई हजे सारा कंप्यूटर नहीं सही है वीडियो चला दे